गाइस कल का पार्ट 1 पे आप लोग देखे थे कि हम लोग का गाड़ी उड़ी लोड हो चुका है। अभी हम लोग का गाड़ी जा रहा है प्रोसेसन के लिए, ठीक है। और इसका साउंड टेस्टिंग आपको मिल जाएगा, ऑडियंस के पास जब जाएगा उसके पास आपको साउंड टेस्टिंग मिल जाएगा, मैं इसी वीडियो में अटैच कर दूंगा। गाइस हम लोग का गाड़ी जो प्रोसेसन में गया था वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा झमेला हो गया, जिसके कारण अभी गाड़ी अनलोड हो रहा है, जैसे कि आप लोग को दिख रहा है। तो गाइस इसका वीडियो में थोड़ा सा हमको मिला है, जो कि मैं वीडियो में अटैच कर दूंगा, ठीक है। साउंड बंद कर दीजिए भैया। तो आशा करता हूँ गाइस आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो, और इससे भी धमाकेदार हमारे चैनल पे वीडियो आते रहेंगे। तो वीडियो देखने के लिए हम लोग को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।